जैसा कि आप देख रहे हैं कि मंडला कोट रेलवे स्टेशन का कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। काफ़ी कुछ काम जो है यहाँ पे हो चुका है। मान लीजिए यहाँ पर नल वगैरह लाइट के लिए खंभे लग चुके हैं। थाली का निर्माण हो चुका है और देखिए भवन भी ऑलमोस्ट बन चुका है। जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें, समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते। जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें, समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते। मैंने देखा तुझे भुला के हर एक तरकीब लगा के, हर नुस्खे को आजमा के, पर दिल से कभी न उतरे। Tango